ये आ रही है हमारी ट्रेन। ये आज बे और बे के दोस्तों को सवारी कराएगी। तो चलिए सबसे पहले हम बे को बुलाते हैं। बे, चलो ये आ गया। बे साउंड्स ब। बे से बादाम। ये है बे का पहला दोस्त। चलो जल्दी से सवार हो जाओ। बे से बादाम। ब बादाम। ब बे। बे का अगला दोस्त है बैगन। बैगन। बे। क्या आप बे के अगले दोस्त से मिलना चाहते हैं? ये रहा बस्ता। बस्ता। बे। बे से बादाम। बे से बैगन और बे से बस्ता। चलो इन्हें जाना है। बे का अगला दोस्त है बादल। बे से बादल। बादल। चलो बादल, हम आगे चलकर अपने अगले दोस्त को लेते हैं। हमारा अगला दोस्त है बर्फ। बर्फ। बे। बे का आखिरी दोस्त है बाल। बे से बादल। बे से बर्फ। बे से बाल। ये रहे बे के दोस्त। अब इन्हें भी जाना होगा। फिर मिलेंगे।